कुमार राम, ये क्या कर रहे हैं आप? जो हमें करना चाहिए। जाओ, हम ना तुम्हें कोई हानि पहुंचाएंगे और ना ही उसे। राक्षस तो आपके शत्रु हैं। मेरा कोई शत्रु नहीं है हनुमान। अक्सर किसी की जान लेना आखिरी उपाय होता है, लेकिन मारने से बड़ा बचाने वाला होता है।